अस्सलाम वालेकुम। अगर किसी को खुश खांसी हो जिसमें बलगम नहीं आ रहा हो तो उसके लिए घरेलू रेमेडी है, घरेलू टोटका है, आप वो बनाएं। 3 अदद बड़ी इलायची लें, उसको तोड़ के दो हिस्सों में तकसीम करें और 10 ग्राम के करीब करीब जो कि 5 से 7 टुकड़े दालचीनी के आप लें और 1.5 गिलास पानी में आप पकाएं। जब आधा कप या 1 कप के करीब करीब रह जाए तो उतार लें, ठंडा होने दें और शाम के 1 चम्मच रात के टाइम पे सोने से पहले पिला दें। जितनी भी पुरानी खुश खांसी होगी 3 दिन इस्तेमाल करने से इंशाअल्लाह हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। अल्लाह हाफ़िज़।